नमस्कार दोस्तों, आप सबका हमारे YouTube चैनल में स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है गले की खराश या सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी। इसके लिए हम लाए हैं रसोई घर के कुछ स्वास्थ्य सुझाव। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले सुझाव से। गले में खराश या सूखी खांसी होने पर हमें आधा चम्मच पिसी हुई अदरक, उसमें हमें 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 या 3 बार लेना है, या हम आधा चम्मच पिसी हुई अदरक के साथ गुड़ या शहद मिलाकर भी ले सकते हैं। दोस्तों, जिन लोगों को बलगम वाली खांसी के साथ दमे की शिकायत भी होती है, उन्होंने वसा यानी अडूसा के कुछ पत्ते और तुलसी के 10 पत्ते मिलाकर 250 मिलीलीटर पानी में उबालकर लेना है। उबालकर उसका जो काढ़ा बन जाएगा, उस काढ़े को रखकर लगभग रोज यह काढ़ा फ्रेश बनाकर 21 दिनों तक सुबह यह काढ़ा पीने से खांसी में आराम मिलता है। इसमें आप यह भी कर सकते हैं, अडूसा के जो पत्ते का आप जो काढ़ा बनाने वाले हैं, उसमें IMC नामक कंपनी का श्री तुलसी का एक प्रोडक्ट आता है, उसके 4-5 बूंद डालकर भी सवेरे इसका सेवन आप कर सकते हैं। ये IMC नामक जो प्रोडक्ट है, ये WHO प्रमाणित कंपनी का प्रोडक्ट है और इस प्रोडक्ट में तुलसी के पत्तों का एक्सट्रैक्ट किया हुआ जो रस होता है उसमें निकाला हुआ रहता है। तो वो एक क्वालिटी प्रोडक्ट है। तो आपको अगर तुलसी के पत्ते नहीं मिल रहे तो आप इस प्रोडक्ट के तुलसी के मतलब इसमें से आप 4 या 5 बूंद उस काढ़े में डालकर भी इसका आप सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, जिन लोगों को मौसमी खांसी होती है, यानी कि मौसम जैसे ही बदलता है वैसे ही खांसी होने स्टार्ट होती है, उन लोगों के लिए उन्होंने करना यह है कि 100 ग्राम वजन का सेंधे नमक की डली यानी सेंधे नमक का एक पत्थर का खड़ा लेना है। उसको चिमटे में पकड़कर आग पर या गैस पर या तवे पर अच्छी तरह से गर्म कर ले। जब वो अच्छे से गर्म होके लाल हो जाए, उस समय उस नमक वाले पत्थर को आधा ग्लास पानी में डुबोकर निकाल ले और वह नमकीन गर्म पानी को एक बार में ही पी लेना है। ऐसा नमकीन पानी आप सोते समय लगातार 2-3 दिन पीने से खांसी में, विशेषकर बलगमी खांसी में बहुत आराम मिलता है। उस नमक की डली को यानी उस पत्थर को आप सुखाकर बाद में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बताई गई विधि जिन लोगों में ब्लड प्रेशर की यानी हाई बीपी की जिनको तकलीफ़ है, वो ये जो विधि मैंने बताई हुई है वो डॉक्टर की सलाह से ले सकते हैं। दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए। थैंक यू।